प्यारे बच्चों देखो कोका कोला। कोका कोला को हिंदी में कोका कोला कहते हैं। ये एक बहुत लोकप्रिय ठंडा पेय है। ये है कोका कोला। प्यारे बच्चों देखो पेप्सी। पेप्सी को हिंदी में पेप्सी कहते हैं। ये मीठा और ताजगी भरा होता है। ये है पेप्सी। प्यारे बच्चों देखो स्प्राइट। स्प्राइट को हिंदी में स्प्राइट कहते हैं। ये नींबू जैसा स्वाद देता है। ये है स्प्राइट। प्यारे बच्चों देखो फैंटा। फैंटा को हिंदी में फैंटा कहते हैं। ये संतरे के स्वाद का होता है। ये है फैंटा। प्यारे बच्चों देखो लिम्का। लिम्का को हिंदी में लिम्का कहते हैं। ये ताजगी देने वाला पेय है। ये है लिम्का। प्यारे बच्चों देखो थम्स अप। थम्स अप को हिंदी में थम्स अप कहते हैं। ये तेज स्वाद वाला पेय है। ये है थम्स अप। प्यारे बच्चों देखो सेवन अप। सेवन अप को हिंदी में सेवन अप कहते हैं। ये हल्का और फ्रेश होता है। ये है सेवन अप। प्यारे बच्चों देखो माउंटेन ड्यू। माउंटेन ड्यू को हिंदी में माउंटेन ड्यू कहते हैं। यह एनर्जी देने वाला पेय है। ये है माउंटेन ड्यू। प्यारे बच्चों देखो मिरिंडा। मिरिंडा को हिंदी में मिरिंडा कहते हैं। ये संतरे के स्वाद का होता है। ये है मिरिंडा। प्यारे बच्चों देखो माजा। माजा को हिंदी में माजा कहते हैं। ये आम के स्वाद का पेय है। ये है माजा। प्यारे बच्चों देखो स्लाइस। स्लाइस को हिंदी में स्लाइस कहते हैं। यह भी आम का स्वाद देता है। ये है स्लाइस स्लाइस। प्यारे बच्चों देखो एपी फिज। एपी फिज को हिंदी में एप्पी फिज कहते हैं। यह सेब के स्वाद का होता है। ये है एप्पी फिज। प्यारे बच्चों देखो फ्रूटी। फ्रूटी को हिंदी में फ्रूटी कहते हैं। ये बच्चों का पसंदीदा आम पेय है। ये है फ्रूटी। प्यारे बच्चों देखो रेड बुल। रेड बुल को हिंदी में रेड बुल कहते हैं। ये एनर्जी ड्रिंक है। ये है रेड बुल। प्यारे बच्चों देखो स्टिंग। स्टिंग को हिंदी में स्टिंग कहते हैं। ये मीठा और ताकत देने वाला पेय है। ये है स्टिंग। प्यारे बच्चों देखो रियल जूस। रियल जूस को हिंदी में रियल जूस कहते हैं। ये फलों से बना होता है। ये है रियल जूस। प्यारे बच्चों देखो ट्रोपिकाना। ट्रोपिकाना को हिंदी में ट्रोपिकाना कहते हैं। ये हेल्दी जूस होता है। ट्रोपिकाना। प्यारे बच्चों देखो पेपर बोट। पेपर बोट को हिंदी में पेपर बोट कहते हैं। ये पारंपरिक स्वाद देता है। ये है पेपर बोट। प्यारे बच्चों देखो मिनट मेड। मिनट मेड को हिंदी में मिनट मेड कहते हैं। ये फ्रूट जूस ब्रांड है। ये है मिनट मेड। प्यारे बच्चों देखो बी नेचुरल। बी नेचुरल को हिंदी में बी नेचुरल कहते हैं। ये प्राकृतिक जूस होता है। ये है बी नेचुरल। बच्चों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।